गला खराब होने से बचाने के उपाय, गला खराब क्यों होता है, किस तरह से होता है और क्या किया जाए जो बार बार गला खराब ना हो, टॉन्सिल्स ना हो। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक यही है। मैं कमल राजधानी ओम ध्यान केंद्र भोपाल मध्य प्रदेश से। दोस्तों, हर बार की तरह हम इस बार भी ऐसी कई समस्या हैं जो हमें कमेंट बॉक्स में या कॉल करके लोग पूछते हैं, उस तरह की वीडियोस हम कोशिश करते हैं डालने की, ताकि जो समस्या दूसरों के साथ आ रही हैं वो आपके साथ अगर आ रही है तो आपको उसको मदद मिले, उस छुटकारा पाने के लिए उस समस्या से। तो इस तरह की वीडियो हम बनाते रहते हैं। मकसद यही कि सबका भला हो, सबका अच्छा हो और सब स्वस्थ रहें, सब तंदुरुस्त रहें। दोस्तों, और एक चीज़ मैं आपको हर वीडियो में जैसे बोलते हैं कि वीडियो को शेयर जरूर करा करें, जो भी अच्छी लगे। ऐसा नहीं, हमारी किसी भी तरह की वीडियोस, मैसेज, फोटोज़ और आपको जिस तरह के भी कोई अच्छे थॉट्स आते हैं वो शेयर जरूर करें, क्योंकि अच्छाई को जब तक हम फैलाएंगे नहीं तब तक अच्छाई बढ़ेगी नहीं और बुराई कम नहीं होगी। तो हम चाहते हैं कि बुराई कम हो, तो उसके लिए हमको अच्छाई को बढ़ाना है। तो आते हैं आज के टॉपिक पे कि गला खराब क्यों होता है। दोस्तों, गला खराब होने की बहुत सारी वजह है। उसमें से कुछ वजह जो है कि हम लोग ऐसी चीज़ का सेवन कर लेते हैं जो हमको नहीं करना चाहिए। जैसे सपोज मौसम सुबह ठंडा है, रात को गर्म है, तो हमने सोचा कि आज तो ना रात को गर्म है तो हमने आइसक्रीम खा लिया, या फिर कोई खट्टी चीज़ पी ली, या पानी पूरी वगैरह खाने का बहुत लोगों को शौक होता है। हम बोलते हैं हर चीज़ का सेवन करना चाहिए, पर समय के अनुसार और अच्छी। जैसे आपको पानी पूरी खाने का शौक है तो आप ऐसे जगह का चुनाव करिए कि जहाँ थोड़ी साफ़ सुथरा पानी मिलता हो, जहाँ साफ़ सुथरे तरीके से पानी पूरी खाने को मिलती हो। हम पर क्या करते हैं, कहीं भी देखा मुंह में चटकारा आया और पानी पूरी खाने के लिए खड़े हो गए। उसमें पानी पूरी में नींबू की जगह जो है इमली होती है, कई बार अमचूर की जगह इमली होती है। पर अगर आप ऐसी जगह का चुनाव करें जहाँ पे इमली का यूज़ न किया गया, क्योंकि इमली एक का पानी जो है ना एकदम सीधा गला पकड़ता है, और कई जगह अमचूर के पानी की, नींबू के पानी की और कुछ अलग तरीके की चीज़ें होती हैं जिससे कि आपका जो गला खराब नहीं होता है। इस तरह की पानी पूरी, फुल्की वगैरह मिलती है जिसको हम बोलते हैं। और कई जगह इन तीनों चारों चीज़ों का उपयोग न करते हुए कुछ टेट्रा वगैरह मिलाते हैं जिससे गला और ज़्यादा पकड़ता है, केमिकल मिलाए जाते हैं। तो अगर हम थोड़ी सी सावधानी रखें कि हम कोई भी चीज़ खा रहे हैं अच्छी जगह से खाएं। जैसे अब आइसक्रीम हम किस तरह की खा रहे हैं। कई बार जो आइसक्रीम होते हैं क्रिस्टल जमे होते हैं, जैसे ही आपने आइसक्रीम को खाया सीधा आपका गला पकड़ गया। खट्टे रखे हुए फल खा लिए, सीधा आपका गला पकड़ जाएगा। एकदम फ्रिज से निकला हुआ पानी आपने पी लिया, आपका गला एकदम पकड़ जाएगा। फ्रिज की रखी हुई दही, अब आपको दही खाने का मन कर रहा है और फ्रिज में रखी है तो थोड़ा सब्र करिए, उसको बाहर रूम टेम्परेचर पे आने दीजिए। पर कई बार हमसे सब्र नहीं होता है, सीधा फ्रिज से में से दही निकाली और खा करना चालू कर दी। या फिर जैसे मैंने आपको आइसक्रीम बताया, सीधा फ्रीजर से निकाली, थोड़ा सा फ्रीजर में से निकाल के उसको रूम टेम्परेचर पर आने दीजिए। जैसे ही वो हल्का रूम टेम्परेचर पर आएगी वो नुकसान आपको कम करेगा। और जब आपका गला खराब हो तो उस समय ठंडा, तलाव, खट्टा, मीठा, इन चीज़ों का उपयोग बिल्कुल मत करिए। और क्या करें आपको कि गला ठीक हो जाए, बहुत सिंपल सा तरीका, आपको गार्गल करने, गरारे करने। किस चीज़ से? आपको गुनगुना पानी कर लीजिए जो आप मुंह में रख सकते हैं, ज़्यादा गर्म मत करना नहीं तो मुंह जल जाएगा। उसमें आपको एक चुटकी है ना जो है नमक डाल दीजिए, एक चुटकी आपको जो है सेंधा नमक डाल दीजिए, और एक चुटकी जो है आपको मीठी सोबा आती है वो जरा सी, वो डाल दीजिए और उसके आप गरारे करिए। अगर आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है तो आप सिंपल, मैंने बताया, गर्म पानी करके उसमें थोड़ा सा नमक डाल के उसके गरारे करिए, आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। अब गरारे आपको कितनी बार करने, आप कोशिश करिए दिन में जितनी बार भी आपको समय लगता है कि मिल रहा है उतनी बार आप गरारे करते रहिए। मतलब कम से कम 4 बार 5 बार, जैसे सुबह उठे उस समय गरारे करिए, रात को सोने से पहले गरारे करिए। आपने कोई चीज़ खा ली उसके बाद आप गरारे करिए, तो क्या है कि गले में वो चीज़ चिपकनी नहीं चाहिए, वो चिपकेगी नहीं तो जर्म्स को जो है वो जल्दी रिलीफ होगा। और उसके बाद आप क्या करना है, आपको घर में कुछ ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो आपका गला ठीक करने के लिए बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं, पर हमको उसका नॉलेज होता है और कई लोगों को नहीं भी होता है, होते हुए भी हम उसका उपयोग नहीं कर पाते हैं। चलिए हम बताते हैं आपको वो चीज़ क्या है। वो चीज़ है शहद, हल्दी, अदरक का रस, तुलसी पत्ते। ये ऐसी आयुर्वेदिक चीज़ें हैं जो हमारे घरों में मिलती है और हमारे गले में इतना अच्छा इफेक्ट डालती हैं। आपको क्या करना है, 1 चम्मच शहद ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा अदरक का जूस निकाल दीजिए, थोड़ा सा आपको तुलसी का जूस निकाल लीजिए और जरा सी हल्दी, उसमें हल्दी जो है चुटकी भर डाल दीजिए। अब इन तीनों को मिक्स कर लीजिए। अब आप दिन में जितनी बार भी चाहें इसका सेवन कर सकते हैं। एक तो क्या मीठा होगा, आपको अच्छा लगेगा, मज़ा आएगा, और ये गले को बिल्कुल ठीक कर देगा बहुत जल्दी। आप अदरक का जूस और तुलसी का जूस का भी सेवन करेंगे, अलग अलग भी करेंगे, साथ में करेंगे तो भी आपको बहुत इफेक्टिव रहेगा। और आपको क्या करना है, रात को सोते समय आप दूध में थोड़ी सी हल्दी डाल के उसका सेवन करिए, बहुत अच्छा लगेगा। और जब भी आपका गला खराब हो, आपको गले में चुभन हो रही हो, तो आप गर्म चीज़ का सेवन करिए।
कई बार हमको लक्ष्य पता नहीं होता है कि हम क्या पिए और हमारा गला सूख रहा होता है। आप गर्म पानी पीजिए, गर्म सूप पीजिए, दाल का पानी पीजिए, किसी भी तरह की गर्म चीज़ें गले में जाके वो जो है एक सिकाई का काम करती है, तो गला जल्दी ठीक होता है। और मैंने आपको बताया कि जब भी आपका गला खराब हो तो ठंडा, तला हुआ, खट्टा, मीठा, इन चीज़ों को कुछ दिन के लिए अवॉइड करिए, क्योंकि कुछ समय चाहिए गले को ठीक होने के लिए। अब गला मैंने बताया कि कई लोगों को खराब होता है डस्ट की वजह से, तो आप कोशिश करिए कि डस्ट, धुआं जो है वो आपके गले में ना जाए। आप कुछ कहीं ऐसी जगह जाना पड़ रहा है तो मुंह में टॉवेल या फिर नेपकिन बांध के या स्कार्फ बांध के इस तरह की चीज़ की प्रिकॉशन करिए, तो नहीं होगा। जैसे दिवाली के समय में धुआं होता है पटाखों का, या फिर होली का कलर, तो कई तरह से अलग अलग चीज़ों की रहती है। पर हम अगर खुद उसका सोचेंगे कि किस तरह से हो रहा है और हम थोड़ा सा बचाव करेंगे, तो ये गले खराब होने की बड़ी बड़ी समस्याएं होती हैं, ये नहीं होती हैं। और हमें, क्योंकि गला खराब होने के बाद आपका जो है आपको फीवर चल जाता है, शरीर में थकान लगती है, आप कोई काम काज नहीं कर पाते हो। तो हम कोशिश करें कि गला खराब ना हो, उसके लिए हम प्रयास भी करें। और हमने आपको बताया कि गला खराब होने के क्या कारण होते हैं, तो उनसे बचें। और उसके बाद गला खराब हो जाता है तो उसके बाद आपको क्या करना चाहिए वो भी हमने सारा इस वीडियो में आपको बता दिया है। और सबसे अच्छा मैंने आपको बताया कि आपको नॉर्मली जब भी आपको लगता है कि आपके सामने किसी ने खांस दिया, तो घर आके ही आप गार्गल कर लीजिए। गार्गल का मैंने बताया कि घरेलू इलाज, आपको कुनकुना पानी करके उसमें थोड़ा सा नमक डाल के उसका गार्गल कर लीजिए। जब भी आपको लग रहा है कि मुझे थोड़ा सा भी गला खराब लग रहा है, आप गार्गल का उपयोग करिए, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। जिस भी तरह के आपको गार्गल मार्केट में मिलते हैं, बहुत तरह के मिलते हैं, आप उसका उपयोग कर सकते हैं। और आयुर्वेदिक भी मिलते हैं, उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपका गला जब साफ़ होगा तो जम्स नहीं पकड़ेंगे और आपका गला ठीक रहेगा। और जब आपका गला खराब हो तो ठंडा, तला हुआ, खट्टा, मीठा, इस चीज़ को अवॉइड करिए और स्वस्थ रहिए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। आज का वीडियो बनाने का यही मकसद कि आप स्वस्थ रहें, खुश रहें, आबाद रहें और अपनी ज़िंदगी, अपने परिवार की ज़िंदगी